नेचर मैन्युफैक्चर्स विदाउट एफर्ट, और ये वो चीज़ है जो प्रकृति बिना एफर्ट के बनाती है, पानी से बनता है। और नमक के लिए ही तो सारे भगवान ने समुद्र खारे कर रखे हैं। मतलब अगर देखा जाए तो नेचर, भगवान का नेचर को, प्रकृति ने ओशन को सॉल्टी क्यों बनाया है? क्योंकि सॉल्ट की नीड है ना हमें। प्रकृति ने कोई भी चीज़ फिजूल में नहीं बनाई, प्रकृति ने कोई भी चीज़ यूजलेस नहीं बनाई। एवरीथिंग इन द नेचर इज यूजफुल, सबका अपना अपना यूज है, एक इंसेक्ट से लेकर के मम्मल्स तक का, हर पेड़ का, हर पौधे का। तो ओशन बनाने का भी नेचर का एक कॉन्सेप्ट है ना कि सॉल्ट की ज़रूरत होगी तो वो पूरी कहाँ से होगी? तो सॉल्ट की ज़रूरत जो है वो सॉल्ट से ही पूरी होगी।